उनवान लालच की सज़ा ये कहानी एक गांव के एक नौजवान लड़के यूसुफ की है यूसुफ़ एक ग़रीब ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता था लेकिन इसकी ज़िंदगी में एक ख़्वाब छुपा हुआ था वो चाहता था कि वो बड़ा आदमी बने इसकी ज़िंदगी में खुशियां आएं और वो दुनिया के अमीर तरीन लोगों में शामिल हो लेकिन इसके पास ज़्यादा कुछ नहीं था सिर्फ एक छोटा सा खेत और मेहनत करने का जज्बा यूसुफ का सबसे अच्छा दोस्त अब्बास एक नस्बता खुशहाल ख़ानदान से था अब्बास के वालदेन का कारोबार अच्छा चल रहा था और वो अक्सर यूसुफ को बताते रहते थे कि अगर तुम मेहनत करो तो तुम भी एक दिन बड़ा आदमी बन सकते हो अब्बास का यकीन था कि दुनिया में हर चीज़ का एक कीमत होती है और अगर ज़्यादा दौलत चाहिए तो मेहनत से बढ़कर कोई चीज़ नहीं यूसुफ के दिल में भी बड़ा आदमी बनने का ख्वाब जागने लगा लेकिन वो नहीं समझ पाता था कि इसके ख्वाब को हकीकत बनाने के लिए कितनी मेहनत और सब्र की ज़रूरत है एक दिन अब्बास ने यूसुफ को कहा यूसुफ देखो अगर तुम वाकई बड़ा आदमी बनना चाहते हो तो तुम्हें ज़्यादा ज़मीन ख़रीदनी होगी ज़्यादा खेत लगाने होंगे ज़्यादा फ़सलें उगानी होंगी और ज़्यादा दौलत कमाना होगा बस तुम्हें थोड़ी सी कोशिश करनी है और फिर सब कुछ तुम्हारा हो जाएगा यूसुफ़ की आंखों में चमक आ गई इसने सोचा अगर अब्बास के कहने पर मैं ज्यादा ज़मीन ख़रीद लूं तो मेरी ज़िंदगी भी बदल सकती है यूसुफ ने अपनी थोड़ी सी जमीन पर काम करते हुए बचत करना शुरू की और कुछ ही माह बाद इसने कर्ज लेकर ज़मीन खरीदने का फ़ैसला कर लिया यूसुफ ने अपने कर्ज की रकम से बड़ी ज़मीन खरीद ली इब्तिदा में इसकी खुशी का कोई ठिकाना ना था लेकिन जैसे ही वो नए खेतों पर काम करने लगा इसे एहसास हुआ कि यह जमीन इतनी आसान नहीं है जितनी वो समझ रहा था ज़मीन की मिट्टी सख्त थी पानी का इंतजाम मुश्किल था और फसलों की बेहतर देखभाल के लिए वक्त की कमी हो गई थी इसके बावजूद यूसुफ ने उम्मीद न छोड़ी वो सुबह शाम मेहनत करता लेकिन ज़्यादा ज़मीन का बोझ इस पर भारी हो रहा था इसके पास इतना वक्त नहीं था कि वो अपनी ज़मीन की दुरुस्त देखभाल कर सके और फसलें कमज़ोर और ख़राब होने लगे इसके अलावा कर्ज की किस्तें भी वक्त पर अदा करना मुश्किल हो रहा था यूसुफ की मुश्किल का आगाज़ तब हुआ जब उसकी ज़मीन पर आकर किसानों ने इसे कहा यूसुफ़ भाई तुम्हें ज़्यादा ज़मीन की ज़रूरत नहीं थी ये जमीन इतनी बड़ी नहीं थी कि तुम इसका बोझ उठा सको यूसुफ ने कहा मेरे ख्वाब बहुत बड़े हैं मैंने सोचा था कि अगर ज्यादा जमीन ले लूं तो दौलत भी ज्यादा होगी लेकिन अब मैं समझ रहा हूं कि लालच ने मुझे नुकसान पहुंचाया है एक दिन यूसुफ का गांव में एक बुजुर्ग से मुलाकात हुई बुजुर्ग ने यूसुफ को देखते हुए कहा बेटा अगर तुम्हारी जिंदगी में सुकून और खुशी चाहिए तो याद रखो कि लालच बारी बिला है इंसान की सच्ची खुशी उसकी मेहनत और सादगी में छपी होती है अगर तुम्हें ज़्यादा ज़मीन चाहिए तो इसके बदले तुम्हें अपनी ज़िंदगी का सुकून क़ुर्बान करना पड़ेगा यूसुफ़ ने इस बात पर गौर किया और इसे समझने लगा कि वो जो चाह रहा था वो हकीक़त में इसके लिए नुक़सानदेह साबित हो रहा था इसने फ़ैसला किया कि वो अपनी इजाफ़ी ज़मीन को बीच देगा और वापस अपनी छूटी ज़मीन पर काम करेगा जहां वो आराम और सुकून से अपनी ज़िंदगी गुज़ार सकता था यूसुफ ने अपनी इजाफ़ी ज़मीन बीच दी और अपना कर्ज अदा किया इसके बाद वो अपने छोटे खेत पर वापस गया जहां वो पहले की तरह मेहनत करने लगा लेकिन अब इसके दिल में सुकून था इसने सीखा कि ज़्यादा दौलत और ज़मीन का लालच इंसान को सिर्फ मुश्किलात में डाल देता है जबकि सादगी और मेहनत से ज़िंदगी में हकीकी खुशी और सुकून मिलता है यूसुफ की कहानी हमें ये सिखाती है कि लालच एक ऐसी बिला है जो इंसान को बेसुकून कर देती है जो चीज़ हमें फ़ौरी तौर पर खुशी और कामयाबी लगती है वो दरअसल हमें ज़्यादा मुश्किल में डाल सकती है इसलिए इंसान को अपनी हकीक़त को समझकर अपनी मेहनत और सादगी में खुश रहना चाहिए